बगला बगल होती है जिसकी टांगें कितनी लंबी लंबी, उड़ना नहीं होता इसको क्योंकि छोटा बच्चा है ये इसको कोई ना किडनैप करके लाया होगा, यहाँ छोड़ गया होगा। ये देख, इससे हिला भी नहीं जा रहा। ये बगुले का बच्चा है कोई छोटा सा, इसलिए ये बगुला भगत है। पास में मकोड़े भी घूम रहे हैं, कभी खा ना जाए इसको। पता नहीं कैसे आ गए यहाँ तक। सिर्फ गर्मी गर्मी में आवा बस ये यहाँ, सर्दी में नहीं होते यहाँ। कहीं दूर के हैं प्रवासी पक्षी।